ٹریگنومیٹری میں کچھ ہم لوگوں نے بیسک فنڈامنٹل پہ آدھارت کوشچنس پہلے دیکھ چکے ہیں, اسی کو کنٹینیو کر رہے ہیں. آج ایک امپورٹنٹ سیکشن پہ بات کریں گے, میکسیمم اور منیمم ویلیو فائنڈ کرنا. ٹریگنومیٹرک ایکسپریشنس دی گئی ہوں گی, جیسے ایگزامپل میں ہم نے یہاں پہ ایک لیا ہے اور اسٹینڈرڈ فارمیٹ یہ لیا ہے. جیسا کہ اسٹینڈرڈ فارمیٹ میں ابھی دکھایا گیا ہے, ابھی ایکسپلین بھی کریں گے کہ کس طریقے سے یہ کیا گیا ہے. اسی پر بیسڈ ایک ہم نے کوشچن لیا ہے, اس کو بھی شارٹ فارم میں ہم لوگ کنورٹ کر کے بتا دیں گے. ٹھیک ہے, سب سے پہلے ایک بات دھیان دینے والی بات ہے کہ کبھی بھی سائن تھیٹا کی بات کی جائے تو وہ ون اور مائنس ون کے بیچ میں لائی کرتا ہے. ایسے ہی کاس تھیٹا بھی آپ جان رہے ہو گے کہ ون اور مائنس ون کے بیچ میں لائی کرتا ہے. ٹھیک ہے, آپ اگر ٹو سائن تھیٹا پلس تھری کی بات کریں, سپوز ٹو سائن تھیٹا پلس تھری کی بات کریں کہ اس کی میکسیمم ویلیو کیا ہوگی اور منیمم کیا ہوگی. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو آبزرو کریں گے ہم لوگ کہ اس کو کیسے لے جا رہے ہیں. سب سے پہلے ویری کیا کر رہا ہے, سائن تھیٹا, تو سائن تھیٹا مائنس ون اور ون کے بیچ میں ہے. پھر یہاں پہ ٹو ٹائمس ہے, تو جب ٹو ٹائمس سائن تھیٹا کریں گے تو یہاں پہ مائنس ٹو ہو جائے گا اور یہ ٹو ہو جائے گا. پھر یہاں پہ پلس تھری ہے, تو جب یہاں پہ پلس تھری کریں گے تو مائنس ٹو پلس تھری ون ہو جائے گا. ٹو سائن تھیٹا پلس تھری اور یہاں پہ ٹو پلس تھری فائیو, تو اس کے بیچ میں یہ لائی کر رہا ہے ویلیو. کس اس کی ویلیو اس کے بیچ میں لائی کر رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ میکسیمم ویلیو ہوگی. اسی کو میکسیمم بولیں گے اور اس کو کیا بولیں گے, منیمم ویلیو. مطلب اس کی ویلیو ون سے چھوٹی نہیں ہو سکتی اور اس کی ویلیو فائیو سے بڑی نہیں ہو سکتی. تو میکسیمم ویلیو فائیو ہوئی اور منیمم ویلیو ون ہوئی. اس اسٹیپ کو آپ دماغ میں رکھ لیں, بیسکس ہے. ہو سکتا ہے کہ بہت سارے لوگ اس کو جانتے ہوں تو اسکپ کر سکتے ہیں, جس کو نہیں پتا ہے یہیں سے یہی کانسیپٹ بنے گا. آپ دیکھیں یہاں پہ میکسیمم اور منیمم ویلیو نکالنی ہے, تو دیکھیں سائن اور کاس دونوں کو اگر میکسیمم کر دیا, کہنے کا مطلب سائن ایکس کی ویلیو بھی ہم نے ون لے لی اور کاس ایکس کی ویلیو بھی ون لے لی, تو یہاں پہ روٹ تھری پلس ون آ جائے گا. بٹ آپ کو پتا ہے کہ ایسا کوئی تھیٹا نہیں ہوگا جہاں پہ دونوں کیا ہوں, ایک ساتھ ون ہو جائیں, تو یہ ٹیکنیک نہیں اپنا سکتے ہیں. یہ آپ نے کیا کیا رفلی, مطلب یہ سب سے پہلے لوگوں کے دماغ میں جاتا ہے کہ اس کی ویلیو ون لے لو, اس کی ویلیو ون لے لو. بٹ جب یہ سائن نائنٹی اگر ون ہوگا تو کاس نائنٹی زیرو ہو جائے گا, اگر سائن زیرو ون ہوگا کاس زیرو ون ہوگا تو سائن نائن سائن زیرو زیرو ہو جائے گا. تو ایک میکسیمم ون پہ رہے گا تو ایک زیرو پہ رہے گا, کبھی بھی دونوں ون ون پہ نہیں رہ پائیں گے. تو ہم نے کیا کیا, اس اسٹیپ کو ہم لوگ آبزرو کرتے ہیں. یہاں پہ اے سائن ایکس پلس بی کاس ایکس, کہنے کا مطلب جیسے ابھی آگے دیکھیں گے ہم لوگ, سپوز لے لیتے ہیں تھری سائن ایکس پلس فور کاس ایکس, ایک ایگزامپل لیا, تو اس کو ہم کیا بول رہے ہیں کانسٹنٹ کو اے, اور یہاں پہ کیا بول رہے ہیں بی. ابھی ہم لوگ کیا کریں گے کہ اس والے کو تھیوریٹیکلی پورا سمجھیں گے, اس پہ ہم لوگ اتنا اسٹیپ نہیں جائیں گے جتنا اس پہ جا رہے ہیں, اس کو لگائیں گے اور اس کو شارٹ کٹ سے سمجھیں گے. ٹھیک ہے, تین کوشچنس ہم نے اٹھائے ہیں, انہیں سے ایکسپلین کرنے والے ہیں. جو کانسٹنٹ ہے تھری اور فور, جیسے یہاں آپ اے اور بی, تو اے کو ہم نے مان لیا آر کاس تھیٹا. اگر آپ سائن میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو سائن اے پلس بی کا فارمولا آپ ریمائنڈ کریے, تو سائن اے کاس بی اور کاس اے سائن بی, سائن کا فارمولا, تو یہاں پہ کاس بنانا پڑے گا, اسی لیے ہم نے اے برابر آر کاس تھیٹا مان لیا. ٹھیک ہے, اور یہاں پر کاس بی سائن اے ایسا ہوگا, تو اس کو مان لیا سائن کے ٹرم میں. اب نے جب رکھا دیکھیے, تو آر تو باہر کامن لے لیا, اب سائن ایکس سائن اے کاس بی اور آر کامن لینے کے بعد کاس اے سائن بی, تو سائن اے پلس بی آ گیا. اس میں فائدہ کیا ملا, اس سے فائدہ ملا کہ سائن ایکس پلس تھیٹا وہ جیسا کہ بتایا گیا ون اور مائنس ون کے بیچ میں رہے گا. جب آر ملٹی پلائی کر دیں گے مائنس آر آر سائن تھیٹا ایکس پلس تھیٹا اور یہاں پہ آر, تو یہ ون اور آر اور مائنس آر کے بیچ میں ہو جائے گا ڈائریکٹلی. ٹھیک ہے, کیول ہمیں آر کی ویلیو پتہ کرنی ہوگی. منیمم ویلیو کیا ہو گئی, یہ منیمم ہماری کیا ہو گئی مائنس آر, اور میکسیمم کیا ہو گئی
आर, यही तो हुआ। अब हम यहाँ पे देखें, इस जगह पर दोनों को स्क्वायर कर दें यहाँ पे, तो ए स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा हुआ, और यहाँ पे बी स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, जब दोनों को ऐड करेंगे तो आप देख लेंगे आर स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा प्लस आर स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा आर स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर आर बराबर आर आर बराबर प्लस माइनस रूट के अंदर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। तो डायरेक्ट मतलब डायरेक्ट बोला जाता है कि मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, जैसे यहाँ पे तो आप रूट लगाइए, इसका स्क्वायर करिए, इसका स्क्वायर करिए, और यहाँ पे माइनस कर लीजिए, रूट लगाइए, इसका स्क्वायर करिए और इसका स्क्वायर करिए, कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा 5। ये यहाँ पे वैल्यू, इस वैल्यू को भी इसकी निकालनी मैक्सिमम मिनिमम और माइनस 5। तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो गई, शॉर्टकट मैक्सिमम 5 होगा और मिनिमम पूछा जाएगा कितना हो जाएगा, माइनस 5। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे करते हैं, सपोज यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक, इसको हम लोग शॉर्टकट से नहीं करेंगे, पूरा लेके चल रहे हैं जैसे आप समझ पाएं। हमें साइन में कन्वर्ट करना है और वही कॉस में भी कन्वर्ट करेंगे, साइन में कन्वर्ट करेंगे, इसको कॉस में चेंज करना पड़ेगा। तो आर बराबर ए बराबर जो माना गया है, जो हमने लिया है, तो ए मतलब रूट थ्री, तो रूट थ्री बराबर आर कॉस थीटा, कॉस करना पड़ेगा ना, और वन बराबर आर साइन थीटा, जब आप रिप्लेस करेंगे यहाँ पे आर कॉस थीटा साइन एक्स, आर कॉस साइन एक्स, आर साइन थीटा कॉस एक्स, आर कॉमन हुआ तो कॉस थीटा साइन एक्स प्लस साइन थीटा कॉस एक्स हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे आर क्या हुआ, साइन एक्स प्लस थीटा हो गया। अब बस हमें ये तो कन्वर्ट करना सीख गया, थीटा और आर निकालना है, बस सीधे स्क्वायर करेंगे तो रूट के अंदर क्या आएगा, रूट ऑफ थ्री स्क्वायर और प्लस वन स्क्वायर, सीधे आर हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा 4, तो प्लस माइनस 2 हो जाएगा कि नहीं। थीटा का निकालना है तो थीटा बराबर टेन इनवर्स, भाई थीटा बराबर इसको डिवाइड कर देंगे इससे ना, समझ रहे कि नहीं, आर साइन थीटा को किससे डिवाइड कर दें, आर कॉस थीटा से, तो आर से आर कैंसिल, तो टेन थीटा बराबर रूट थ्री वन अपॉन रूट थ्री हो जाएगा ना। टेन थीटा बराबर क्या होता है साइन, तो वन अपॉन रूट थ्री, अब वन अपॉन रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है, पाई बाई 6 की। ठीक है, ओके, वो आपके सामने कॉस में कन्वर्ट करके दिखा देते हैं। तो यहां पे देख लें, अगर मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू देखें तो आर साइन एक्स प्लस थीटा जो होगा वो आर और माइनस आर के बीच में लाई करेगा, यह इसकी क्या हो जाएगी मैक्स वैल्यू, तो ये क्या हो गई मिनिमम वैल्यू। अब मैक्स वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2 हो जाएगी, और मिनिमम कितनी हो जाएगी, माइनस 2, समझ रहे कि नहीं। यहाँ पे मतलब ये आया, इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ गई और मिनिमम, मतलब जो आर बन रहा वही मैक्सिमम है और वही उसका माइनस क्या है मिनिमम। थीटा निकालना होगा तो थीटा निकालना सिखा दिया, अब कॉस में कन्वर्ट करते देख लेते हैं, इसको ले ले रूट थ्री साइन एक्स प्लस कॉस एक्स, अब जैसा माना है उसको रिवर्स मान लेते हैं, रूट थ्री बराबर आर साइन थीटा और वन बराबर आर कॉस थीटा, जब हम यहाँ रखेंगे तो देखिए क्या होगा, आर साइन थीटा साइन एक्स और आर कॉस थीटा कॉस एक्स, आर कॉमन, कॉस थीटा कॉस एक्स साइन थीटा साइन एक्स, तो कॉस एक्स माइनस थीटा कर दें या थीटा माइनस एक्स कर दें उसे मतलब नहीं। अब इसकी वैल्यू क्या होगी, आप जान ही रहे हैं इसकी वैल्यू क्या होगी, माइनस वन टू वन, उसमें आर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस आर टू आर, वही कहानी हो गई। ठीक है, यानी आर निकालना होगा सीधे वही करेंगे, आर बराबर रूट के अंदर रूट थ्री स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर, तो टू माइनस टू हो जाएगा। तो मैक्सिमम मिनिमम पे कोई फर्क नहीं पड़ा, चाहे कॉस में करें या साइन में, एक बात ध्यान रखें, बात मैं दोबारा कंक्लूड कर रहा हूँ, जब आपको साइन में कन्वर्ट करना है, साइन में कन्वर्ट करना है, तो आप साइन के साथ जो भी आए कॉन्स्टेंट को कॉस कॉस एज्यूम करेंगे, क्या एज्यूम करेंगे कॉस, और यहाँ पर अगर कॉस में कन्वर्ट करना है तो साइन के साथ साइन वाला ही एज्यूम करेंगे और कॉस के साथ कॉस वाला एज्यूम करेंगे, साइन साइन कॉस कॉस, यहाँ साइन कॉस कॉस साइन, ये ध्यान रखना है। तो डायरेक्टली आप साइन में कन्वर्ट कर ले जाएंगे, यहाँ कॉस में कन्वर्ट कर ले जाएंगे, समझ आएगी बात कि नहीं। थीटा कैसे निकालते हैं एक बार बहुत ही आराम से देख लेते हैं एक बार, ठीक है, यहाँ जैसे देखें
यहाँ आर साइन थीटा बराबर कितना माना था हमने, रूट थ्री, उसको डिवाइड किया आर कॉस थीटा से, वो कितना है वन, आर से आर कैंसिल हुआ, टेन थीटा बराबर कितना आया रूट थ्री, थीटा बराबर टेन इनवर्स, अगर नोन वैल्यू है ठीक है, नहीं है तो छोड़ देंगे, नोन है कितना पाई बाई थ्री। अब देखो यहाँ परिवर्तन आया, ये चीज़ और ये चीज़, दो चीज़ें देखिए, जब आपने क्या साइन में कन्वर्ट किया तो पाई बाई सिक्स आया 30, और यहाँ पे कॉस में कन्वर्ट किया कितना आया पाई बाई थ्री आया, अंतर है दोनों में, बात समझ रहे कि नहीं। तो अभी हम लोगों ने क्या किया था, कुछ कॉन्सेप्ट सीखा, उस कॉन्सेप्ट को हम लोग अप्लाई करते हैं, इससे क्या होगा कि सहज हो जाएंगे, और भी इसके वेरिएशन होते हैं बट आगे नेक्स्ट हम लोग एक्सप्लेन करेंगे आगे लेके। अभी स्ट्रेट फॉरवर्ड जो भी बताया गया उसी पर आधारित क्वेश्चंस तीन लिए हैं। यहाँ पर देखा ऑप्शन में थोड़ा सा उन्होंने छेड़छाड़ कर दी, इससे क्या होता है बच्चा कन्फ्यूज। ओके, बताया है सीधे ए कॉस थीटा बी साइन थीटा, आप अगर साइन में कन्वर्ट करेंगे तो आर साइन थीटा प्लस थीटा वन, यहाँ थीटा दिया है तो थीटा वन हो जाएगा, साइन प्लस हो जाएगा, यहाँ इसमें करना है बंद हो गया क्या, ठीक है, यहाँ पे थीटा दिया गया तो एक्स की जगह थीटा रख देंगे, थीटा प्लस थीटा वन मान लिया, प्लस है तो प्लस आएगा साइन में, साइन में कन्वर्ट करेंगे तो प्लस का प्लस आएगा, और कॉस के लिए प्लस की जगह क्या आ जाएगा माइनस थीटा वन, डायरेक्ट कर सकते हैं। आर की वैल्यू बताई थी रूट के अंदर, ए रूट के अंदर ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो मैक्सिमम के लिए प्लस लेंगे और मिनिमम के लिए माइनस, थीटा वन निकालना है तो यहाँ पे टेन इनवर्स। अब देखिए ध्यान दीजिए, हमने इसको कॉस माना है, क्या माना है यहाँ पे कॉस माना है, इसको क्या माना है साइन, बात ध्यान देने वाली बात है, कॉस माना गया और ये साइन, तो साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा होगा तो ए अपॉन बी, ठीक है। तो दो इंपॉर्टेंट वैल्यू आर और थीटा हमने डायरेक्ट दर्ज कर ली, ठीक, यहां पे देखेंगे कॉस के लिए, तो यहां पे इसको कॉस माना होगा, कॉस है कॉस भी और साइन है साइन भी, तो इसको साइन माना होगा, तो थीटा और टेन इनवर्स, जिसको साइन माना है साइन इज कौन है तो बी अपॉन ए, आर बराबर वही रहेगा प्लस माइनस रूट के अंदर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, बस ये देखो चेंज हुआ। यहाँ पे देखेंगे थ्री कॉस एक्स प्लस फोर साइन एक्स प्लस फाइव, तो इतने का हमें डायरेक्टली पता है मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू कैसे होगी रूट के अंदर थ्री स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर और प्लस फाइव एक्स्ट्रा जोड़ देंगे, तो फाइव प्लस फाइव क्या आ जाएगा बराबर टेन आ जाएगा, नन ऑफ दीज, थीटा या कुछ निकालना नहीं है, निकालना हो वो भी निकाल लेंगे, ठीक है, वैसे ही मतलब कन्वर्ट करना चाहें आर में साइन में तो आर साइन एक्स प्लस थीटा और प्लस फाइव, और कॉस करने के लिए आर कॉस एक्स माइनस थीटा प्लस फाइव, ओके आर जो होगा हमारा वो फाइव होगा प्लस माइनस, और थीटा और टेन इनवर्स हमने बोला कि साइन में कन्वर्ट करने के लिए इसको साइन माना गया है, उसको क्या माना है कॉस, तो साइन अपॉन कॉस थ्री बाई फोर हो जाएगा। यहाँ पर देखें आर की वैल्यू तो सेम हो जाएगी, थीटा बराबर टेन इनवर्स, कॉस में कन्वर्ट करने के लिए कॉस ए कॉस बी प्लस साइन ए साइन बी, तो कॉस ए कॉस बी तो इसको कॉस माना गया और इसको साइन, तो फोर बाई थ्री, या इसके रिवर्स होगी, यहाँ डायरेक्ट कर लीजिए मैक्सिमम वैल्यू निकालना है मैक्सिमम प्लस टाइम्स फाइव स्क्वायर प्लस ट्वेल्व स्क्वायर, और जानते ही आप कितना थर्टीन आ जाएगा, थर्टीन आ जाएगा, और मिनिमम वैल्यू निकालना हो तो माइनस टाइम्स वही कर दीजिए फाइव स्क्वायर प्लस ट्वेल्व, तो कितना आ जाएगा माइनस थर्टीन, तो मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू आ जाएगी। थीटा निकालना होगा, देखिए दो चीज़ें करेंगे यहाँ पे, आर साइन प्लस है तो कैसा जाएगा एक्स प्लस थीटा, और कॉस में आर कॉस एक्स माइनस थीटा, यहाँ पर आर बराबर तो आ ही चुका है थर्टीन प्लस माइनस, और थीटा और टेन इनवर्स
साइन में कन्वर्ट करने के लिए इसको क्या माना गया होगा, साइन, और इसको कॉस, तो पाई फाइव बाई ट्वेल्व, यहाँ पर थीटा और टेन इनवर्स, ठीक है, इसको कॉस माना गया होगा, इसको साइन, हाँ शॉर्टकट है, आप इजली कर सकते हैं। इतना ही आज की डेट में, और एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस किया, बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, बट स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन हम लोगों ने लिए हैं। अभी इस पर और मॉडिफाइड क्वेश्चन आते हैं, तो बताएंगे कैसे हो गए, आप उसका वेट करिए और लगातार निरंतर प्रयास करते रहिए। वेरी गुड, थैंक यू, मुझे अच्छा लगा, लगता है कि बहुत सारे बच्चे जो हैं प्रयास कर रहे हैं और वो सिंसियर हैं, लग जाता है वो जब आप कोई मैसेज करते हैं और पूछते हैं या फ़ोन करते हैं तो समझ में आ जाता है। वैसे कोई बात नहीं, हम लोग रेगुलर पर डे एक वीडियो आपके लिए देते रहेंगे। अब वो मैथ्स का वीडियो, भाई मैथ्स का मतलब एक पढ़ने की चीज़ है, इसमें मज़ा लाना इसलिए नहीं बनाया जा रहा है, ये बात ध्यान रखें, ठीक है।